हेलो मिस आकृति, प्लीज पिक अप द कॉल। आकृति जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस आकृति, जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाले का कॉल आया है आकृति जी। कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। मिस आकृति, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको तहे दिल से याद किया आकृति जी। आपकी कॉल की रिंग बहुत देर से बज रही है। कृपया कॉल उठाइए और बात कर लीजिए।